पापा की तबीयत खराब है। तो पैसे लाओ, दवा लेकर आओ। मेरा बेटा इतना बड़ा हो गया है कि पापा के लिए दवा लाएगा। हाँ। ये ले। वादा है वादा, चाहेंगे तुमको, जीवन से ज्यादा है वादा। पापा ठीक हो जाओगे। कोरे कोरे सपने मेरे बरसों से थे कितने। रुको जरा, सब्र करो। बेटा मुझे देखकर इग्नोर मत करना, मैं दुर्गा माता हूँ। आज तुम्हारे घर 2 घंटे में खुशखबरी आने वाली है। बस तुम वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और जाते जाते कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिख देना।